सो हे गाइस, वेलकम बैक। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज काफ़ी टाइम बाद ब्लॉग बना रहा हूँ। आई एम रेडी। अभी चलते हैं और कहीं घूमने। रेडी हो गए हैं, चलते हैं, जाते हैं। सामान वामान रख रहे हैं गाड़ी में। गाइस हम आए थे रिबाउंस, मज़े करेंगे यहाँ पे, एंजॉय करने आए। जाके देखते हैं क्या है। हाँ, जाके देखते हैं ना क्या मामला है। गाइस अभी कार चलाएंगे हम। ये चलाने के बाद हमें ड्राइविंग लाइसेंस मिल जाएगा। ये हम रेडी हो गए, हेलमेट पहन लिया, चलाने जाते हैं। बैठ जाऊं मैं? ये लेते हैं, येलो वाली लेते हैं अपन। ये लेते हैं भाई। बैंड लगा लिया गाइस, सेफ ड्राइव। अब चलते हैं ड्राइव करने। भैया कैसे चलेगी ये बताओ यार, बताओ जल्दी। भगानी है गाड़ी अपनी लैम्बो। अच्छा, हमको सिखा रिया है। मारो सभी घर जा रहे हैं वापस। फुल एंजॉय किया एकदम जम के। अभी घर जाते हैं, थोड़ा रेस्ट करते हैं। तो गाइस पूरा दिन घूम घुमा के थके हुए अभी आ चुके हैं एंड खाना वगैरह खाया अभी। और इसी व्लॉग को यहीं पे एंड करता हूँ। एंड अच्छा लगे तो लाइक करना, कमेंट करना एंड शेयर करना। थैंक यू, बाय बाय।